नमस्कार न्यूज रूम लाइव को स्वागत करुछि मु निवेदिता दशबंध न्यूज रूम लाइव रे आमे आजि आलोचना करबा आपण समस्त जानिछंती गतकाली मैट्रिक रिजल्ट प्रकाश पाइछ ओ एथर विशेष करि पिला माने भल रिजल्ट करछंती आ सबटु भल रिजल्ट करछंती शिशु मंदिर पिला जोबान रहिछंती से माने भल प्रदर्शन करछंती जोंथि पे आज आमे टॉपिक रखिछंती टॉप रे शिशु मंदिर जदि देखा जाय 322 शिशु मंदिर मध्यरु अर्थात 322 शिशु मंदिररु 314 टी स्कूल ले सब पूरा पास आर रही 314 स्कूल ले पूरा फुल पास आर रही रेकॉर्ड जदि देखिबे 598 मार्क रखिछंती शिशु मंदिर रो छात्र तेणु कोठीना कोठी टॉप रे रही शिशु मंदिर ब्रह्मपुर रो जो नीलकंठ नगर रही सरस्वती शिशु मंदिर रो छात्र जी रही शिवराम सीए ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ବଡ଼ ସଫଳତା ମିଳିଛି କୁହାଯାଇପାରେ ସେ ରଖିଛନ୍ତି କେତେ ନା 598 ମାର୍କ ତେଣୁ ସିଏ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରରେ ପାଠ ପଢ଼ନ୍ତି ବ୍ରହ୍ମପୁରର ନୀଳକଣ୍ଠ ନଗରରେ ଯେଉଁଥିରେ କି ସେ ରଖିଛନ୍ତି 598 ମାର୍କ ରଖିଛନ୍ତି ଯଦି A1 ଗ୍ରେଡ୍ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତି A1 ଗ୍ରେଡ୍ରେ ଏଥର ରହିଛନ୍ତି 2888 ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଆମେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର କଥା କହୁଛୁ ପାସ୍ ଆର 14.36% ରହିଛି ଏବଂ A2 ଗ୍ରେଡ୍ ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ A2 ଗ୍ରେଡ୍ରେ 8049 ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ରହିଛନ୍ତି ଏବଂ ପାସ୍ ଆର ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ 40.02% ରହିଛନ୍ତି ଓଭରାଲି ଆପଣ ଦେଖିବେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ପିଲାମାନେ ବେଶ ଭଲ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରୁଛନ୍ତି ଆଉ ଇଏ ଆପଣ ବିଗତ ବର୍ଷ ଗୁଡ଼ିକରେ ଯଦି ଦେଖିବେ ସବୁବେଳେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ପିଲା ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ କରନ୍ତି ଏଥର କିନ୍ତୁ ଆଉ ଟିକେ ଉଚ୍ଚ କୋଟିର ରେଜଲ୍ଟ ହୋଇଛି ଏବଂ ସବୁଥର ଭଳି ଏଥର ମଧ୍ୟ ଛାତ୍ରଙ୍କୁ ପଛରେ ପକାଇ ଛାତ୍ରୀମାନେ ବାଜି ମାରିଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଯିଏ ଟପ୍ ୱାନ୍ରେ ଅଛନ୍ତି ଅର୍ଥାତ୍ କୁହାଯାଇପାରେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରର ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଯିଏ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରର ଛାତ୍ର ରହିଛନ୍ତି ଶିବରାମ ସେ ରଖିଛନ୍ତି 598 ମାର୍କ ଏବଂ ସେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରରେ ପାଠ ପଢ଼ନ୍ତି ବ୍ରହ୍ମପୁର ନୀଳକଣ୍ଠ ନଗର ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରରେ ତେଣୁ ୟାକୁ ନେଇ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ଯେ ଆଜି ଆମର ଯେଉଁ ଟପିକ୍ ଅଛି ଟପ୍ରେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରୁ ଆମ ପ୍ରତିନିଧିମାନେ ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ଆଲୋଚନା ପାଇଁ ଆମ ସହିତ କବିତା ସ୍ୱାଇଁ ଅଛନ୍ତି ରାଜଧାନୀ ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କବିତା ଆପଣ ବର୍ତ୍ତମାନ କେଉଁ ସ୍କୁଲରେ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ ଯେଉଁ ଟପିକ୍କୁ ନେଇ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଛନ୍ତି ଏଥର ମ୍ୟାଟ୍ରିକ୍ ରେଜଲ୍ଟ ବେଶ ଉଚ୍ଚକୋଟୀର ହୋଇଛି ଆଉ ସବୁଠୁ ଭଲ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରିଛନ୍ତି ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ପିଲାମାନେ ୟା ପଛରେ ଯେଉଁ ଗୁରୁଜୀ ଗୁରୁମା ରହିଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ବଡ଼ ଗୁରୁ ଦାୟିତ୍ୱ ରହୁଛି ଆଉ ଏବଂ ଯଦି ଦେଖିବେ ସ୍କୁଲରେ ସେମାନେ ପାଠ ପଢ଼ାଇବା ସହିତ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ଘରକୁ ଯାଇ ମଧ୍ୟ ପରାମର୍ଶ ନିଅନ୍ତି ନିହାତି ଭାବରେ ନିବେଦିତା ଯେଉଁ ଗତକାଲି ମ୍ୟାଟ୍ରିକ୍ ପରୀକ୍ଷା ଫଳ ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି ଏବଂ ଟପ୍ରେ ଯେମିତି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଛେ ଟପ୍ରେ ରହିଛି ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ବିଦ୍ୟା ମନ୍ଦିରର ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ରେଜଲ୍ଟ ଏବଂ ଚଳିତ ବର୍ଷ ମଧ୍ୟ ଛାତ୍ରୀମାନେ ଛାତ୍ରଙ୍କୁ ପଛରେ ପକାଇ ବାଜିମାତ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଚଳିତ ବର୍ଷ ହୋଇଛି ପାସ୍ ହାର ଯେମିତି ଓଭରାଲ୍ ଯଦି କହିବା ତେବେ 90%ରୁ ଅଧିକ ରହିଛି ତେବେ ଯଦି କହିବା କି ଯେଉଁ ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ବିଦ୍ୟା ମନ୍ଦିରରେ ଟପ୍ରେ ରହିଛି ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ବିଦ୍ୟା ମନ୍ଦିର କେମିତି ଆମେ ରହିଛୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ୟୁନିଟ୍ 3 ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ବିଦ୍ୟା ମନ୍ଦିରରେ ସେଠି କେତେ ପିଲା ପରୀକ୍ଷା ଦେଇଥିଲେ କେମିତି ରେଜଲ୍ଟ ହେଇଛି ଗୁରୁଜୀ ଗୁରୁମା କେତେ ଖୁସି ଅଛନ୍ତି ସେ ନେଇ ଆଲୋଚନା ଗୋଟେ କରିବା କାହିଁକିନା ପ୍ରଧାନ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା କେତେ ପିଲା ପରୀକ୍ଷା ଦେଇଥିଲେ ଆଉ ରେଜଲ୍ଟ କେମିତି କ'ଣ ଆସିଛି ସାର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଅର୍ଗସ୍ ନ୍ୟୁଜ୍କୁ ସାର୍ କ'ଣ କହିବାକୁ ଚାହିଁବେ କେତେ ପିଲା ପରୀକ୍ଷା ଦେଇଥିଲେ ଆଉ କେତେ ଖୁସି ଅଛନ୍ତି ରେଜଲ୍ଟ କେମିତି ହେଇଛି ରେଜଲ୍ଟ ବହୁତ ଭଲ ହେଇଛି 131 ଜଣ ପିଲା ଆମର ପରୀକ୍ଷା ଦେଇଥିଲେ ସେଥିରେ A1ରେ ଆମର 22 ଜଣ A2ରେ 56 ଜଣ B1ରେ 40 ଜଣ B2ରେ 11 ଜଣ ଆଉ C ରେ 2 ଜଣ ଏମିତି ଆମ 100% ରେଜଲ୍ଟ ହେଇଛି ଆମର ଆଶାନୁରୂପ ଫଳ ବି ହେଇଛି ଆଉ ପିଲାମାନେ ବି ଭଲ କରିଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ ଖୁସି ଅଛନ୍ତି ଯାହା ଯାହା ଏମିତି ଏକ୍ସପେକ୍ଟ କରିଥିଲେ ସେହି ପ୍ରକାର ରେଜଲ୍ଟ ସେମାନେ ପାଇଛନ୍ତି ଆଉ ଭଲ ହେଇଛି ଏଇ ବର୍ଷ ରେଜଲ୍ଟ ବହୁତ ଭଲ ହେଇଛି ଆମେ ଖୁସି ଅଛୁ ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରରେ ବହୁତ ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ ଚଳିତ ବର୍ଷ ହେଇଛି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପଛରେ ପକାଇ ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ପିଲାମାନେ ବହୁତ ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଆପଣ କ'ଣ କହିବାକୁ ଚାହିଁବେ କେମିତି କ'ଣ ପଢ଼ାଯାଏ ପଢ଼ା ସହିତ ଅନ୍ୟ ଦିଗକୁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରାଧାନ୍ୟ ଦିଆଯାଏ ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ହଁ ୟା ପଛରେ ଗୁରୁଜୀ ଗୁରୁମା ତଥା ଅଭିଭାବକ ଏବଂ ଶିଶୁମାନଙ୍କର ସମସ୍ତଙ୍କର ମିଳିତ ଉଦ୍ୟମ ରହିଛି ଅଭିଭାବକମାନେ ବି ବହୁତ ଏଥିରେ କନସିୟସ୍ ଥିଲେ ଗତ ବର୍ଷ ଯେଉଁ ରେଜଲ୍ଟ ଆସିଥିଲା ସେଥିରେ କିଛି ଅଭିଭାବକ ଆଉ ଶିଶୁ ଭିତରେ ଟିକିଏ କ୍ଷୋଭ ଥିଲା କିନ୍ତୁ ସେଇ କନସିୟସ୍ନେସ୍ଟା ଏ ବର୍ଷ ଅଧିକ ତାଙ୍କୁ ବଢ଼େଇଦେଲା ତେଣୁ ବର୍ଷ ଆରମ୍ଭରୁ ସେମାନେ ସେ ପାଇଁ ସତର୍କ ଥିଲେ ଆଉ ପ୍ରସ୍ତୁତି ମଧ୍ୟ ହେଉଥିଲେ ଗୁରୁଜୀଗୁରୁମାନେ ଆମର ଯେଉଁ 2 ବର୍ଷ ଧରି ପିଲା ଆସିନା ନଥିଲେ ତାଙ୍କ ପଛରେ ଅନଲାଇନ୍ରେ ତାଙ୍କୁ ନିରନ୍ତର ସେମାନଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷାଦାନ ଦେବା ତାଙ୍କ ପଛରେ ଲାଗିବା ଏମିତିକି ଘରକୁ ଯାଇକି ତାଙ୍କର ଡାଉଟ୍ କ୍ଲିୟରାନ୍ସ କରିବା ଅଭିଭାବକମାନେ ବି ବହୁତ କନସିୟସ୍ ଥିଲେ ତାଙ୍କ ଶିଶୁମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ସେମାନେ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରାଉଥିଲେ ଏମିତି ବି ଶିଶୁମାନେ ବି ଅଧିକ ସମୟ ଦେଇକରି ଘରେ ରହୁଥିଲେ ବି ଅଧିକ ସମୟ ଦେଇକି ସେମାନେ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ହେଉଥିଲେ ଆଉ ତାପରେ ଯେଉଁ ଶିକ୍ଷାର ଏଇ ଯେଉଁ ପରୀକ୍ଷା ପଦ୍ଧତି ଟିକିଏ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେଲା ଇଏ ବି ବହୁତ ଲାଭପ୍ରଦ ହେଇଛି କାରଣ ଏଇ ଯେଉଁ ଫର୍ମେଟିଭ୍ ଆସେସମେଣ୍ଟ ହେଲା
प्राय प्रतिदिन कौनसी ना कौनसी विषय पिला गोटे हज परीक्षार सम्मुखीन होता आउ द्वितीय आम जो ऑफलाइन है समय कम मिलने भी शिशु मान कौन से समय को बर्बाद करूँ अहरह से चेष्टार थिले गुरुजु गुरु भी बारंबार परीक्षा करवा ग्रेडेशन करवा दक्षता को वृद्धि करवा ये सब क्षेत्र में निरंतर प्रचेषा चल रहा जहाद्वर कि रिजल्ट ये गोटे भल मिलना निहत भाव रिजल्ट भल मिलला एवं चलित बर्ष नूतन ढांचार परीक्षा कर सेमेट्रिक वन सेमेट्रिक टू जमी नूतन ढांचार पिला परीक्षा देते कम समय मिले भी जो शिशु मंदिर जो भाई व्यवस्था रही घर को जाकि डाउट क्लीयर करवा विभिन्न प्रकार जो कौन समस्या हेले जो भाव में समस्या समाधान करोधे यह गोटे बड़ सफलता दे जड़े गुरुमा अच्छा सहित आलोचना करवा आज्ञा जो कॉविड समय अनेक बाधा विघ्न दे कि शिक्षा व्यवस्था गति कर छात्र छात्री अनेक पाठ पढ़ा हो पारे भल भितर रिजल्ट भल आ सरस्वती शिशु विद्या मंदिर पिला देखु जदिओ कोविड रे सरकारी विद्यालय पाठ पढ़ा बंद थी कि कौन थी कि आमे सटडाउन लकडाउन जहाँ आम पिला सहित पूरा ओतप्रोत भाव में जड़ित आम विद्यालय को आसवा और क्लास ऑनलाइन क्लास करवा एवं पिला सहित आमर पूरा निरंतर प्रचेषा से सहित आमर रही आम मुख्यतः नवम श्रेणी से गोटे काटेगोरी करदे ग्रेडेशन करदे आई आधार में आम पिला चारोटी ग्रेडेशन करूँ गोटे बिलो 40% आउ गोटे 40-60% तापर 60-80% एवं 80-ऊर्ध जो मैंने से भाई भाव में आम चारोटी काटेगोरी से भाग करूँ एवं से अनुजाई आम से गोटे शैक्षिक वातावरण सांग को पाठ भल पढ़ा जाए जो कथा आप प्रतिक्रिया नौते गुरुजी गुरुमा जहाँ प्रतिक्रिया सामना को आसूची जे आम ग्रेड सिस्टम करूँ नवम क्लास रु जो मैंने भल पाठ पढ़ु विशेषकर गुरुत्व दि जाऊला जदि विगत वर्ष भी देखिए भल रेजल्ट कै चलित बर्ष अधिक अर्थात उच्चकोटीर रेजल्ट कर शिशु मंदिर जो आम टपिक रखी टप्रे शिशु मंदिर तो ये शिशु मंदिर गुरुजी गुरुमा प्रतिक्रिया आप शुणुते आम प्रतिनिधि कविता आमको शुणाऊ आम पीताम्बर पाखक जा ब्रह्मपुर नहीं चलु पीताम्बर प्रतिनिधि अच्छा पीताम्बर ब्रह्मपुर नीलकंठ नगर जो रही सरस्वती शिशु मंदिर छात्र जी रही शिवराम पात्र सी 598 मार्क रखते अर्थात आउ मात्र 2 मार्क तेणु ये आठरु से प्रकृति में केते आशा करते कहीं ये भी शिशु मंदिर में पाठ पढ़ुंट जो आम आलोचना करप्रे शिशु मंदिर गोटे माइल खुंट सृष्टि कर समय शिशु मंदिर पे एत सुंदर रेजल्ट कर निवेदिता केवल जे शिवराम नुह शिवराम नुहंती तांग सहित प्राय सत्तर ए वन ग्रेड्रे पास कर 90% एबव रिजल्ट रही आम आलोचना करवा आम सहित पखापाखि 15-20 जन स्टूडेंट अच्छा सहित जे प्रधान आचार्य जहाँ मार्गदर्शक स्कूल परिचालित होता है पिला जो भाव में प्रथम गार्डियंस कहींपर आम प्रतिक्रिया नवा सर आलोचना को स्वागत करुच्ची नीलकंठ नगर शिशु विद्या मंदिर एमती गोटे स्कूल जे प्रत्येक वर्षर 10th रिजल्ट बाहर आम सब आसवाक पड़ू जे रिजल्ट पिलांकर जो पाठ पढ़ी पाठ पढ़ा जो शैली अंपटे पिला केमती ढंग से पाठ पढ़ा जाए रिजल्ट को लेकिन कौन प्रतिक्रिया आमर तो सरस्वती विद्या नीलकंठ नगर गत 30 वर्ष होगा 100% फलाफल कर आम विशेषकर दशम छात्र छात्री बहुत फोकस करूँ दशम श्रेणी जो आचार्य आचार्य गुरुजी गुरुमा अध्यापना करती प्राय अनुभूति संपन्न समस्त अनुभूति प्राय 25 वर्ष ऊर्ध तेणु आम वर्ष आरंभ गोटे प्लानिंग करूँ पिला कौन कले भल कर पिला स्तर अनुजाई भाग कर दू जो पिला 85 रखे 90 केमती रखे जे 60 रखे 70 केमती रखे ए स्तर अनुजाई भाग कर शिशु स्तर अनुजाई शिक्षादान करूँ तेणु ये सफलता आम पाई नवम रु आरंभ हो जाए प्रचेषा हाँ नवम नवमर नवम आरंभ रु आम देखीदू पिला स्क्रीनिंग कर नवम रु हम से गाइड कर नीलकंठ नगर शिशु विद्या मंदिर यहीपाई गोटे फेमस जो पिला गोटे श्रृंखला आपे आपे आसी जाए जहाद्वारा कि पाठ पढ़ार वातावरण आपे आपे सृष्टि मैं देखो भल पाठ पढ़ापाई तो प्रथम गोटे भल वातावरण सुस्थ वातावरण दरकार से वातावरण में सृष्टि करातावरण में पिला भी बहुत श्रृंखलित सहयोग करते आम सब कथा शुणी आम जो भाया गाइड से करूँ आम दिनचर्या सका 5 रु रात 11 गोटे छात्र दिनचर्या पेसेंस धरिकी हाँ आम से जहाँ आम छात्र को आम प्रथम पालन करूँ तेणु सका 5 रु रात 11 गोटे दिनचर्या आदर्श दिनचर्या से भितर केत कौन करो तो गोटे टाइम शेड्यूल दि जाए
ଆଉ ସେମାନେ ପିଲା ତାକୁ ଫଲୋ କରନ୍ତି। ଓକେ, ଆମେ ପିଲାଙ୍କର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେବା, ଯେଉଁମାନଙ୍କର ସେଇ ରେଜଲ୍ଟ ଆସିଛି କାଲି ଆମେ ଯାହାର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେଉଥିଲୁ ସେମାନେ କହୁଥିଲେ ଆମର ଅଧିକ ରେଜଲ୍ଟ ଆସିଛି, ଆମେ ବହୁତ ଖୁସି। କ'ଣ କହିବେ ଏଇ ରେଜଲ୍ଟ ଯେଉଁ ଆସିଛି, ଆପଣଙ୍କର କେତେ ରେଜଲ୍ଟ ଆସିଛି, କେମିତି କେତେ ଖୁସି ଅଛନ୍ତି? ମୋର ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ ଆସିଛି, ମୋର 93% ଆସିଛି। ଗୁରୁଜୀ ଗୁରୁମାଙ୍କର ସହଯୋଗ ଆଉ ଆମର କଠିନ ପରିଶ୍ରମ, ବାପା ମାଆଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ, ପ୍ରଭୁ ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ କୃପାରୁ ମୋର ରେଜଲ୍ଟ ଭଲ ଆସିଛି। ଆଚ୍ଛା, ସ୍କୁଲରେ ଖାସିୟତ କ'ଣ, ପାଠପଢ଼ା ସହିତ ଶୃଙ୍ଖଳିତ ଆଣିବା ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କ ମନ ଭିତରେ କ'ଣ ଖାସିୟତ ରହୁଛି ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଏତେ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ରହୁଛି, ଭଲ ପାଠ ପଢ଼ିପାରୁଛନ୍ତି? ହଁ, ପାଠପଢ଼ା ସହିତ ଅଧିକ ଶୃଙ୍ଖଳା ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଅଧିକ ଧ୍ୟାନ ଦିଆଯାଉଛି, ଯାହାଫଳରେ ପିଲାମାନଙ୍କ ଉପରେ ଖୁବ୍ ଭଲ ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ୁଛି, ଯାହାଫଳରେ ସେମାନେ ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ଭଲ ମାର୍କ ରଖୁଛନ୍ତି। ଆମର କେତେ ଆସିଛି? ମୋର 600ରୁ 583 ଆସିଛି, ମାନେ 97.16% ଆସିଛି। ଆପଣଙ୍କର ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ ରେଜଲ୍ଟ ଏକଦମ ଉଚ୍ଚ କୋଟିର, ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଇଂଲିଶ କଥା କୁହନ୍ତୁ, ମାତୃଭାଷା ସାହିତ୍ୟ କଥା କୁହନ୍ତୁ, ଏ ସବୁଥିରେ 100ରୁ 100 ମାର୍କ ରଖିଛନ୍ତି ପିଲା। ଆଉ ସବୁଠୁ ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ପିଲାମାନେ। ଆପଣ ଯେଉଁ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେଉଥିଲେ ଗୁରୁଜୀଙ୍କର, କହୁଥିଲେ ଯେ ନବମ ଶ୍ରେଣୀରୁ ହିଁ ସେମାନେ ଚେଷ୍ଟା ଆରମ୍ଭ କରିଦିଅନ୍ତି, କେଉଁମାନେ ସେମାନେ ତଉଲି ନିଅନ୍ତି ଯେ ଭଲ କିଏ କରୁଛି, ତାଙ୍କ ପଛରେ ପୁରା ଲାଗନ୍ତି, ରୁଟିନ୍ ଚାର୍ଟ ଦିଆ ହୁଏ, ସେମାନେ ତାକୁ ଫଲୋ କରନ୍ତି। ଇଏ ହେଉଛି ସଫଳତା ପଛର ସିକ୍ରେଟ, ଯେଉଁ କଥା ଗୁରୁଜୀ ମଧ୍ୟ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖୁଥିଲେ। ପିତାମ୍ବର, ଆସିବି ଆପଣଙ୍କ ପାଖକୁ, ଜଳେଶ୍ୱରମ୍ ପ୍ରତିନିଧି ଗୋପବନ୍ଧୁ ସାହୁ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି। ଗୋପବନ୍ଧୁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣ କେଉଁଠାରେ ଅଛନ୍ତି? ଦେଖନ୍ତୁ, ଆମେ ଆଜି ଯେଉଁ ଟପିକ୍କୁ ନେଇ ଆଲୋଚନା କରୁଛନ୍ତି, ଟପ୍ରେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର, ଆପଣ ଯଦି ରେଜଲ୍ଟ ପୁରା ଦେଖିବେ, ଯଦିଓ 90.55% ଚଳିତ ଥର ରେଜଲ୍ଟ ହୋଇଛି, ଆଶାଠାରୁ ବେଶ୍ ଅଧିକ ରହିଛି ରେଜଲ୍ଟ, ଭଲ ପ୍ରଦର୍ଶନ ରହିଛି, କିନ୍ତୁ ସବୁଥର ଭଳି ଏଥର ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ପିଲାମାନେ ହିଁ ବାଜିବାଦ କରିଛନ୍ତି, ଆଉ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ଗୋଟେ ମାଇଲ୍ ଖୁଣ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିଛି ଦେଖିବେ ଆପଣ ଏ ଯେଉଁ ଶିକ୍ଷା କ୍ଷେତ୍ରରେ। ଦେଖନ୍ତୁ ନିବେଦିତା, ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ଯଦି ଆମେ କହିବା, ଯଦି କିଛି ପଛ ବର୍ଷ ପୂର୍ବ ବର୍ଷ କଥା ଆମେ ଯଦି ନଜର ପକେଇବା, ସବୁବେଳେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ପିଲାମାନେ ମଧ୍ୟ ଟପ୍ ରେଜଲ୍ଟ କରିଥାନ୍ତି, ଏବଂ ଚଳିତ ବର୍ଷ ମଧ୍ୟ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ପିଲାମାନେ ମଧ୍ୟ ରେଜଲ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ। ଆମେ ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ଅଛୁ, ଏ ହେଉଛି ଜଳେଶ୍ୱର ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ବିଦ୍ୟା ମନ୍ଦିର, ଜଳେଶ୍ୱର ଯେଉଁ ସହର ମଧ୍ୟରେ ଅବସ୍ଥିତ, ଏବଂ ଆପଣ ଜାଣିଥାନ୍ତୁ ଏଠି ଟପ୍ ରେଜଲ୍ଟ ହେଇଛି 590, ଅର୍ଥାତ୍ ବାଲେଶ୍ୱର ଜିଲ୍ଲାର ଯେତେ ସବୁ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ରହିଛି, ସବୁ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ମଧ୍ୟରେ ଇଏ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରର ହାଏଷ୍ଟ ରେଜଲ୍ଟ ହେଇଛି। ତାଙ୍କର ଗୁରୁଜୀ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି ଯେ ଯେଉଁଭଳି ଆମେ କୁହାଯାଉଛି, ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ନିଆରା ପରିବେଶ, ନିଆରା ଶୃଙ୍ଖଳ, ପାଠ ପଢ଼ିବାର ଢାଞ୍ଚା ଅଲଗା, ଯାହାକୁ ନେଇକିନା ମଧ୍ୟ ବିଭିନ୍ନ ପିଲାମାନେ ମଧ୍ୟ ଶୃଙ୍ଖଳିତ ହେଇଥାନ୍ତି ଏବଂ ରେଜଲ୍ଟ କ୍ଷେତ୍ରରେ ମଧ୍ୟ ବେଶ୍ ଭଲ କରିଥାନ୍ତି। ଆଜ୍ଞା, କ'ଣ କହିବା ପାଇଁ ଜାଣିବେ, କେତେ ଜଣ ପିଲା ଆପଣଙ୍କର ପରୀକ୍ଷା ଦେଇଥିଲେ ଏବଂ ରେଜଲ୍ଟ କେଉଁଭଳି ହେଇଛି, ହାଏଷ୍ଟ ରେଜଲ୍ଟ କେତେ ହେଇଛି? ଆମେ ଆମର 48 ଜଣ ପିଲା ପରୀକ୍ଷା ଦେଇଥିଲେ, ସେଥିରୁ 15 ଜଣ A1, 30 ଜଣ A2 ଓ B1 3 ଜଣ, ସର୍ବାଧିକ 590 ପରସେଣ୍ଟେଜ ଦୃଷ୍ଟିରୁ 98.33 ରଖିଛନ୍ତି, ଏବଂ ଅନ୍ୟ ପିଲାମାନେ ମଧ୍ୟ ବି 576, 567, 555, 556 ଏବଂ 550, 540 ଏଇଭଳି ଭାବରେ ପୁରା ଲୋଏଷ୍ଟ 445 ଲୋଏଷ୍ଟ ରଖିଛନ୍ତି, ମାନେ 75% ହେଉଛି ଲୋଏଷ୍ଟ। ସ୍କୁଲ 100% ରେଜଲ୍ଟ କରୁଛି ସାର୍। ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ କ'ଣ ପଢ଼ାନ୍ତି ସ୍କୁଲରେ? ଆମେ ଦେଖିଛନ୍ତି ଇତିହାସ କଥା ହେବା, ଚଳିତ ବର୍ଷ ବିଭିନ୍ନ ଯଦି କହିବେ ସମସ୍ତ ସବଜେକ୍ଟ ପିଲାମାନେ କ'ଣ କହିବେ, କେଉଁଭଳି ଭାବେ ଢାଞ୍ଚାରେ ପାଠ ପଢ଼ାଯାଏ, ନିଆରା ଢାଞ୍ଚା କ'ଣ ଅଛି, ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ଆଟମସ୍ଫିୟର କଥା କୁହାଯାଉଛି। ନୋଟ୍ କରାଉଛେ, ତାଙ୍କୁ ପ୍ରତି ୱିକ୍ରେ ପରୀକ୍ଷା କରାଉଛେ ଏବଂ ପ୍ରତି ମାସରେ ପରୀକ୍ଷା ରହୁଛି, ତେଣୁ ସେହି ହିସାବରେ ପିଲାଙ୍କୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଦିଆଯାଉଛି ଏଭଳି ଢାଞ୍ଚାରେ। ନିହାତି ଭାବରେ ଗୋପବନ୍ଧୁ, ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରରେ ଯେଉଁ ପିଲାମାନେ ପାଠ ପଢ଼ନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ବେଶ୍ ଶୃଙ୍ଖଳିତ ହେବାକୁ ପଡ଼େ, ଶୈକ୍ଷିକ ବାତାବରଣ ସୃଷ୍ଟି କରାଯାଏ, ପିଲାଙ୍କୁ ଉପରେ ନଜର ରଖିଥାନ୍ତି ବିଶେଷ କରି ଗୁରୁଜୀ ଗୁରୁମା ମାନେ। ଗୋଟିଏ ପଟେ କୋଭିଡ ଯୋଗୁଁ ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ ଯେ ଦୀର୍ଘ 2 ବର୍ଷ ଧରି ପାଠପଢ଼ା ସଠିକ୍ ଢଙ୍ଗରେ ହେଉନଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରର ଗୁରୁଜୀ ଗୁରୁମା ମାନେ ତାଙ୍କ ପରିବାର ଲୋକଙ୍କ ସହିତ ଟଚ୍ରେ ଥାନ୍ତି, ଘରକୁ ମଧ୍ୟ ଯାଆନ୍ତି, ପରିବାର ଲୋକଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କୁ ପରାମର୍ଶ ଦିଅନ୍ତି। ୟା ପଛରେ ଗୁରୁଜୀ ଗୁରୁମାଙ୍କର ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଭୂମିକା ରହୁଛି, ଯେଉଁଥିପାଇଁ ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରର ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ। ଆମ ସହିତ ସ୍ୱପ୍ନା ଜଳି ମହାନ୍ତି ଅଛନ୍ତି, ଆମ ପ୍ରତିନିଧି। ସ୍ୱପ୍ନା, ଯେଉଁ ବିଷୟକୁ ନେଇ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଛନ୍ତି ଯେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ପିଲାମାନେ ହିଁ ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି, ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ ସରକାରୀ ସ୍କୁଲ ପିଲାଙ୍କ ଅପେକ୍ଷା ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ପିଲାଙ୍କର ରେଜଲ୍ଟ ବେଶ୍ ଉଚ୍ଚ କୋଟିର, ଆଉ ୟା ପଛରେ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ଗୋଟେ ମାଇଲ୍ ଖୁଣ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିଛି କୁହାଯାଇପାରେ, ଆଉ ଗୁରୁଜୀ ଗୁରୁମାଙ୍କର ଗୋଟେ ବଡ଼ ଭୂମିକା ରହୁଛି ଏଥିରେ, କାହିଁକି ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି ପ୍ରକୃତରେ। ଆପଣ ଯେଉଁଠି ଅଛନ୍ତି ଟିକେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନିଅନ୍ତୁ ଯେ ୟା ପଛରେ କ'ଣ ରହସ୍ୟ ରହିଛି, ୟା ପଛରେ କ'ଣ ସିକ୍ରେଟ୍ ରହିଛି, କାହିଁକି ପିଲାମାନେ ଏତେ ଭଲ ରେଜଲ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି ବିଶେଷ କରି ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରର ପିଲାମାନେ।
देखो निवेदिता प्रथम तो कहीदे चाहिए जे सरकारी विधि व्यवस्था और शिशु मंदिर सरस्वती शिशु विद्या मंदिर विधि व्यवस्था संपूर्ण अलग और भिन्न बेस शैक्षिक और श्रृंखलित भाव में शिशु मंदिर पिलाने पाठ पढ़ी था पूर्व वर्षर जी रेकर्ड को आम बहु वर्षर रेकर्ड को जब देखा आगुरु शिशु मंदिर पिलाने बेस भल और उच्चकोटीर मार्क आणुते हाई रैंक रखुते गत काली जदि प्रकाश पाई रिजल्ट को जब आकलन करुचे जेहेतु वर्तमान सरकारी विधि व्यवस्था टॉप रैंक उठी जाए तथा तो केवल जदि शिशु मंदिर कथा कह तेज भुवनेश्वर स्थित यूनिट 8 शिशु मंदिर सबुठ अधिक मार्क रखि पिला हूँ प्रत्युष कुमार दास 596 मार्क रखी जहाँ स्कूल गोटे गर्व आलोचना बर्तमान समय एक बड़ खबर ब्रेकिंग न्यूज आँचुची बीजेपी कलेज रैगिंग अभियोग आसुची बर्तमान समय बड़ खबर अभियोग आज वाणिज्य विभाग द्वितीय वर्ष छात्र अभियोग आज अध्यापक आगे रैगिंग होतबार से अभियोग करिसेंती आंबेडकर हॉस्टल रो छात्र माने रैगिंग करितबार अभियोग आसुची थाना रे अभियोग बा परे केही सुनु नथिबा कथा मध्ये छात्र जी रहिसेंती रुद्र नारायण एने अभियोग करचेंती गोटिए पटे रुचिका महांती को आत्महत्या घटना को नहीं पूरा राज्यव्यापी तुम्बी तोफान देखा मिलता बेले ए पर्यंत रुचिका को न्याय मिली पारी जो तीन सीनियर तांको रैगिंग करते सेमानको विरोध रे पर्यंत एक्शन होइनी सेमाने चिन्हट बद्ध होइनाती एपडे परिवार लोकक प्रतिवाद जारी रहिछे सब भितरे पूर्ण थरे सवाल अभियोग आसुची बीजेपी कॉलेज नारे राजधानी रो प्रतिष्ठित कॉलेज एवं विशेष करी अनेक पिलांकर इच्छा थाए एठारे पाठ पढ़िबा पई किंतु बारंबार एभली अभियोग आसीबा कोटाकोटी कॉलेज रो छवि मध्य खराब करूछ अधिक आलोचना करबा आम प्रतिनिधि जोड़ी छेंती आम सहित संतोष जेना आम सहित जोड़ी संतोष गोटे पटे रुचिका महांती आत्महत्या घटना थबि ना बेले पुणी थे रागिंग अभियोग देखु रुचिका महांती मृत्यु रैगिंग होता स्पष्ट हो सर पुलिस तदंतर अटकी पिला पचराउचरा करवा क्षेत्र में ही अटकी किंतु या भितर पुणी थे रुद्र नारायण पात्र नामक जड़े वाणिज्य द्वितीय वर्षर छात्र रैगिंग अभियोग आनी सबुठ बड़ कथा हूँ से बरगड़ थाना गत कालीठ अभियोग एपर्यंत पुलिस तांकर कौनसी कथा शुणु ना अभियोग रुद्रनारायण पात्र सीधा सड़क रुचिका महांती को न्याय देवाई जो धारणा वर्तमान समय जारी रही सेठी उपस्थित अच्छा एवं विशेष भाव में अभियोग जे जो माने सीनियर छात्र रही डाकिले गाड़ी चाबी छड़ेने जोर जबरदस्त गाड़ी चढ़िले परवर्ती समय कालीठू गाड़ी प्रत्येक दिन आणिक आमको देवाई प्रत्येक दिन से गाड़ी में बुलाई कथा जिते से प्रतिवाद कले कान धरी उठ बस करने सहित माड़ मारी कथा वर्तमान समय अभियोग तेरे सब बड़ कथा हूँ वर्तमान समय पुलिस पाखे अभियोग पहुँची एवं कलेज कर्तृपक्ष विषय अवगत होती रुद्र नारायण पात्र नामक जड़े वाणिज्यर द्वितीय वर्षर छात्र विशेष भाव से रैगिंग शिकार एवं सी अभियोग करे कथा कई शुणुना अंपटे रुचिका महांती को न्याय देवाई वर्तमान सुधा धारणा जारी रही परिवार लोकों सहित किसी छात्र संगठन सामाजिक संगठन वर्तमान समय जोड़ी आलोचना आगे बढ़ा जे आपण मैंने अच्छा जड़े छात्र छात्री जड़े रैगिंग मृत्युवरण करपष्ट न होणु आउ जो छात्र रैगिंग अभियोग देखु आज मैं पाँच दिन उपवास अनशन होगा पाँच दिन उपवास अनशन होठी का जिते मुझे बसली मत आसिक रुद्र दिन जड़े कि भाई देख आप अनशन बसपर् एत दादागिरी मो सह रैगिंग करज्ञा का उठबस कर पुणी टीचर का सामने उठबस कर थाना भी कम्प्लेन करु एपर् जाए से पिला किसी गिरफ्त ना जिते पहुँची आम नवेदन कर एत गुंडागर्दी एत आउ जो देखा नाखी ये सरकार आउ गुंडागर्दी चलो ना गांधी देश में एटी गोटे माँ जो सरकार कर माँ को सुरक्षा माँ को सम्मान कथा आज माँ ये बस आज उपवास स्वामी दिन बस पाँच दिन होगा सरकार आज देखिए नवीन पट्टना देहरी पड़ना जाती वृक्षरोपण करवाई का पिला को रैगिंग रैगिंग किसी आक्शन ना बार बार फोन वर्तमान आस कंप्लेंट करा कंप्लेंट नुहे देखते ये सरकार पर सालिश कर आपण को रैगिंग बोली सीधा सड़क आप अभोग आणुंजे एक कमी आप प्रमाण करेंगे जे रैगिंग आउ किए किए देखी जानी सांग मैंने देखी मो जी स्कूल सांग मैंने जी अच्छा से सब देखी तापर से फास्ट मतलब डाकिले कह तू से जो छोट गाटा कार मुँ कह मोर
से तापर एडु कहले तू गाड़ी आनी शोप करछि देखौछ गाड़ी तोर एका गाड़ी अछि एम कहिकि बाड़ाउड़ी कले तापर सीनियर को पिला सीनियर पिला डाकिले बाड़ाउड़ी कले मुझे तांको हाथ धरी दवर तापर कहले तू कम हाथ धरछु तू कने तापर भाषा लगे सोदिले तापर से मैंने बाड़ाउड़ी कर पलै गले किए किए से आम सेकेंड इयर बैच रे चिन्मय बोली गोटे पिला आउ शेखर बोल कि आउ गए दर्शन आउ मधुसूदन कमर्स मोर सेकेंड इयर आज्ञा सेकेंड इयर पिला सेकेंड इयर पिला सांग मैंने मुझे सहित मिसेनि कि मिसते से कौन हॉस्टल छुआ सहित बेस मिसती तो डायरेक्ट हॉस्टल छुआ मैंने सीनियर मैंने रखी तो से पठाऊँ कि बाड़ेबू साधारण तो जो मैंने ऊपर क्लास रे पढ़ती तुमठू बड़ जो मैंने हॉस्टल रे पूरा अड्डा जमे कि रखि था से समर्थक साथी तैयारी करगिंग करती कि तुम सांग मैंने तुमको डाकिले मना कले आम कौन ना आम तो मिसुना हॉस्टल छुआ सहित कि आम चिन्हन कि सी किए से मैंने मिसीमिश आसी तो से किसी भी हेल्ले से रागिंग करमें यदि कहबू भी रागिंग मैंने बाड़ाउड़ी आसी करेंगे ये करेंगे आम यदि कहबू से सीनियर पिला डाकि से सीनियर पिला कहते सी तो कला तू किए बाड़ाप ये तुम कहिया कथा तुम पचर जो मैंने तुमको रागिंग कले से सीनियर सांग मान सहित मिशुचान झगड़ा कले आज्ञा से पूर्व अभियोग तुम एफआईआर लिख आज्ञा पूर्वर भी बहुत सेमती बाड़ाबड़ी कर आसिकी सीनियर पिला आसिकी प्लस थ्री कैंपस रू आसिकी प्लस टू कैंपस भितर पशिकी आता मुंड फटे बाड़े बाड़ी एमती सब करुचिका महांतीर रैगिंग घटना चलती ये समय जितेबाला तुम्हें रैगिंग कथा उठाऊ समस्त मनरे प्रश्न आसुच्छी ये कथा सत ना मिछ जदि रैगिंग होता कोमी प्रमाण मोर सांग जी देखी से प्रूफ आपदेपर तापर से भी एबे कॉल कर पिला चाहिए मानने कथ कर कलेज अध्यक्ष रैगिंग आज्ञा कौ सार तो मुझे चिन्हन कि जन सारे आज जन वार्डेन जन थे कलेज आंटी रैगिंग सेल अच्छी डिसिप्लिन कमिटी अच्छी ये दुईटा को डेक सीधा थाना को चलीगल जे आप कौन लगे तुमको कलेज कलेज से सार को कहली से सार मुह मोड़ी पलैले से सार मैंने शुणिले से सार आगे मानने जदि आंटी रैगिंग सेल अच्छी तेल से सार भी तो जानी दरकार से सार कही दरकार से सार किसी कहले मुझे वार्डेन को पचारे सर प्रिंसिपाल अच्छा कि कौन ना प्रिंसिपाल सर बिजी अच्छा तुम पचर आस से मुझे आसली अली भाई पाक कि अली भाई एमती एमती कथ हॉस्टल ना ना मुझे स्कूल आज्ञा हॉस्टल हॉस्टल रोथवा पिला भी सहित जी मिशुचान मिसिकी चलतापर जदि भी मानने ग्रुप हो तो जदि भी ये किसी कहले तो हॉस्टल पिला डाकि हॉस्टल पिला आसिक बाड़ाउड़ी कर पलैं बड़ कथा पुलिस पाखे जो अभोग कल गत कालीठू अभोग है पुलिस कौन कौच पुलिस से सार जो एफआईआर देली से सार कहले तुम कलेज आगे गोटे आंटी रैगिंग स्क्वाड थी से कथा हो मुँ कहली से मानने सेमती किसी ना कह गले तो जदि था मत जन सेमती किसी ना तो सीट कहले तेज़े जाओ प्रिंसिपाल सहित कथ हो प्रिंसिपाल सर को से दिन कल कॉल कले कि ना आज कॉल कर आज बारंबार कॉल करके मैंने कहते कंप्रोमाइज प्रिंसिपाल डाकुं आज्ञा आज्ञा ए कल आस मैंने बारंबार फोन कर मानने डाकुं कलेज को आस ये कर शुणिले सीधा सड़क रुद्रनारायण पात्र आम सहित तो जोड़ी होते बीजेपी कलेज वाणिज्य विभाग द्वितीय वर्षर छात्र सी सीधा सड़क अभियोग आणुचु रैगिंग कराई किंतु बड़ कथा हूँ कलेज आंटी रैगिंग सेल अच्छी डिसिप्लिन कमिटी अच्छी ये जगार से जनईं कलेज कर्तृपक्ष कथा शुणिना से सीधा सड़क ये अभियोग मोहर मारी तेज अंपटे बरगढ़ थाना से बर्तमान अभियोग कर बरगढ़ थाना पक्षर कथा किसी बुझा जा अभियोग आबे कलेज कर्तृपक्ष उभय पुलिस जितेबाला रुचिका महांती को लेकिन काठगड़े ढड़ा होती रैगिंग घटनापाई ही रुचिका मृत्यु होती सुइसाइड नोट प्रमाण करुच्चर पर रुद्र पात्र अभियोग कलेज कर्तृपक्ष उत्तर कौन रोलीस उत्तर कौन रही अपेक्षा नेता।
निहांती भाव जे प्रकृत में जिते बड़े अभोग आणुंट छात्र जनक से कौन जे अभोग करने कहीं शुणुना एवं गोटे पटे रुचिका महांती आत्महत्या घटनार ताती थमी ना बेले एपर्तंत क्यों या पक्ष संश्लिष्ट से मानक चिन्हट कर बेले पुणी थे बीजेपी कलेज ना पुणी थे रागिंग अभोग आसूम एने थाना अभियोग करुक्त दुई कमर्स छात्र जनक अभियोग रुद्र नारायण तबे नियंत्रित भाव में अपेक्षा रही पुलिस कौन कार्यानुषान गोटे पटे रागिंग बारण कर कलेज गुड़िक रागिंग केमती नहब कि एपटे रागिंग अभियोग आसुच्छी बहुत बहुत धन्यवाद संतोष जेनाम प्रतिनिधि आम सहित जोड़ी अधिक आलोचना कर समय सारी न्यूज रूम लाइव को विदाय दिंतु नमस्कार।